और इस बार कैसे कहाँ गए थे यार? इधर ही हो। और कहाँ जाना है यार? आप कहाँ पर आके क्या हो गया यार? बस यही कहीं घूम रहे फिर रहे। और मैंने सुना यार रात को बंदा रेट जीत गया 5,000। हाँ यार, मैं तो सुना क्या बोल यार? 5,000 सही तो फिर कहाँ है? कहाँ हो गायब? आजकल दिख नहीं रहा। क्या बोलूं? उसके साथ एक और भी बन रहा था, पता है? नहीं वो बेचारा हार गया यार। अच्छा कैसे? 5,000 रुपया हार गया। 5,000 रुपया हार गया? दूसरा जीत गया। और अबे आ गया बंदा आ गया। टाइम तो उधर देख इधर टाइम पे भाई और सुनाओ कैसी तबीयत है? हमने सुना है भाई तुमने कुछ कर लिया है कल। अरे भाई बस कल एक रेस लग गई थी मेरी 5,000 में। अच्छा तो लड़कों के साथ ऐसी कसलबाजी में आ गए तो वो उन लोग मेरे को जानते नहीं थे कि क्या करना है क्या नहीं करना है। अच्छा वो गलत पंखा ले आपको लिया। पता है यार, रेस नहीं लगाया करो यार। रेस से क्या होता है, जान नुकसान हो जाता है। अब आपकी जेब में तो पैसे आ गया, अल्लाह ना करे आपको कुछ हो जाता, फिर अरे वो कौन जिम्मेदार था? वो तो आपकी बात ठीक है वसीम भाई, लेकिन मैंने छोड़ दी थी रेस वगैरह। लेकिन वो कसलबाजी में आके लोगों ने बोला कि रेस लगा लो। मैंने बोला चलो आ जाओ भाई, इज्जत पर जब बात आ हम गई। तेरे में भाई ये सही है, रेस नहीं लगाया करो। रेस से रिस्क होता है जान का। सही है, अल्लाह ना करे आपको चोट वगैरह लग जाती है, आपकी डेथ हो जाती है, आपके वालिदैन को वो फारूक भाई किधर है? और भाई लोग कैसे हो? जनाब आप सुनाओ भाई किधर लगाए हो? और सुनाओ किधर है? और हीरो, मैंने सुना है तुम्हें रेस जीती है। हाँ भाई आपकी दुआओं से रेस जीत गया है। बस चलते थे उसके पास आकर गाड़ियाँ मेरे को बोलते थे कि आ जाओ भाई रेस पर। कसलबाजी पर आके मैंने बोला आओ मेरे साथ रेस। भाई अगर आपका शौक है तो मैं शौक भी आपका पूरा करना है। यार रेस नहीं लगाओ यार, नहीं आखिरी देख तू जीत के आया ना, तू मेरे को हरा के दिखा, मैं तुझे मान जाऊंगा। सही है, चलो आपका ये भी शौक पूरा कर देंगे। ठीक है ना भाई? एक बार इसको हराने दे तो तसल्ली हो जाए कि भाई राइडर क्या होगा। सही है, अभी चलते हैं, अरे सुन तो लो, रेस नहीं लगाओ भाई। अरे रेस लगाने में जान का खतरा होता है। भाई का थोड़ा सा शौक पूरा करना है। यार शौक यार शौक से रेस नहीं लगाओ। ये शौक नहीं है मौत है। अबे मैं उसको बताऊँ ना कि भाई इस तरह से रेस जीतते हैं यार। इस एक रेस जीत के आए क्या हो गया, इतनी सारी रेस मैंने जीती है। अरे आओ यार आओ हमारे साथ। कैसे पता चलेगा? तुमको कैसे पता चलेगा कि राइडर कौन होता है? अरे भाई चला के तू जीत गया। फारूक हो रहा वो मूड है तेरा। जितने का तेरा दिल करे मैंने 5 की लगाई थी ना रेस, 10 की लगा, ठीक है ठीक है चलें। यार। वसीम भाई एक बार बस इसको तसल्ली होने दो ना यार, एक बार तसल्ली होने दो। मैं तो बताता हूँ कि रेस कैसे जीती है। बस मुझे नहीं बताना है भाई, ठीक है ना? तो भाई 1 मिनट तो आप चुप हो जाओ, मैं इसको दिखाता हूँ। 1 मिनट समझ लो यार। पूरा करना है। इस वीडियो को बताने का मकसद ये था कि हर साल हमारे मुल्क में हज़ारों की तादाद में नौजवान इस खेल में जान गंवा बैठते हैं। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने प्यारों के साथ इस वीडियो को शेयर करें। अस्सलाम वालेकुम।